ओ, ओ, आ, आ, ओ, डॉक्टर साहब। जी जी। आ, आ, मुझे जल्दी से दवाई दीजिए। हाँ हाँ। जब भी सीढ़ियाँ चढ़ता हूँ सांसें फूलने लगती है। अरे अरे अरे, आप परेशान ना हो, मैं कुछ दवाइयाँ लिख कर देता हूँ, आप समय पर ले लीजिएगा और एक काम कीजिए, रोज एक्सरसाइज कीजिए। मैं तो रोज क्रिकेट खेलता हूँ। अरे वाह वाह वाह, कितनी देर? हाँ, जब तक मोबाइल की बैटरी डिस्चार्ज ना हो जाए। हाँ, हाँ, ये रहा चक्का।